एहसन भाई डाइनिंग कार से बिरयानी लाए हैं। अभी ये खा के बताएंगे कि इसका टेस्ट कैसा है। ये मिली है इनको 400 रुपए की। चिकन बिरयानी है, डाइनिंग कार में तैयार हुई हुई है। एहसन भाई ये खा के आप बताएंगे टेस्ट कैसा है इसका। जी अच्छा, साथ में क्या दाल है? दाल है जी, साथ में दाल है और टेस्ट इसका अच्छा है।